कब से है? अरे 4-5 साल में देखो। अरे माँ बाप, अरे माँ बच्चा बोलना कैसे। अरे माँ बाप, बस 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 जी, बस हो गया। हर बच्चा मेडिकल नहीं आराम, बस आराम से ला रहे हैं तो थोड़ी। यहाँ पे दर्द है नहीं है? नहीं। बस हाथ हटाइए, छोड़िए। बस हाथ हटाइए, हाथ हटाइए, छोड़िए छोड़िए। अरे बताओ। हाँ हाँ, ये अरे भैया। ठीक है।